नमस्कार, स्वागत है फैक्ट वर्ल्ड में। एक्टर और शिवसेना लीडर गोविंदा खुद को गोली मार बैठे हैं, वो भी अपने ही लाइसेंस रिवॉल्वर से। यह घटना तब हुई जब वो अपने रिवॉल्वर को साफ कर रहे थे और गलती से गोली उनके पैर में लग गई। उन्हें तुरंत हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया। डॉक्टर्स ने बुलेट को सेफली रिमूव कर दिया है और वो अब डेंजर से बाहर हैं। गोविंदा ने खुद एक वॉइस नोट रिलीज किया जिसमें उन्होंने कहा, आप सभी की दुआओं और मेरे माता पिता के आशीर्वाद से बुलेट निकाल ली गई है। मैं डॉक्टर्स और आप सभी का शुक्रगुजार हूं। उनके मैनेजर शाशी सिन्हा ने बताया, वो रिवॉल्वर को उसकी केस में रख रहे थे, तभी वो हाथ से गिर गया और गोली चल गई। उन्होंने कहा, उनकी हालत अब ठीक है। महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे ने भी गोविंदा को स्पीडी रिकवरी की शुभकामनाएं दी और कहा कि सरकार उनकी पूरी मदद करेगी। फैमिली फ्यूड के बावजूद एक्ट्रेस काश्मीरा शाह ने हॉस्पिटल जाकर गोविंदा से मुलाकात की। ये वही कश्मीरा हैं जिनका गोविंदा से काफी समय से विवाद चल रहा था। गोविंदा के मैनेजर ने कहा, यह भगवान की कृपा है कि सिर्फ पैर में चोट लगी है। और ऐसी जानकारी के लिए फैक्ट वर्ल्ड को सब्सक्राइब करें।